एक हैरान कर इंकशाफ में पाक फौज के एक जनरल ने पाकिस्तान में बलोचों की आज़ादी की तहरीक को कुचलने में चीन के किरदार को तस्लीम करते हुए कहा है कि बीजिंग ने उन्हें बलोच अवाम की आज़ादी जद्दोजहद के खात्मे के लिए छः माह का टास्क दिया है बांग्लादेश अखबार डेली सन ने उनके हवाले से बताया चीन ने मुझे बलोच तहरीक को कुचलने के लिए यहाँ तैनात किया है और मुझे छः माह का टास्क दिया है पाकिस्तानी फौज के मेजर जनरल एमन बिलाल ने ईरान को पाकिस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन करार देते हुए कहा कि पाक फ़ौज ईरान के अंदर जाकर उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी उन्होंने कहा चीन ने मुझे तनख्वाह और बहुत बड़ा रकम अदा की है और अपने इलाकाई मफादा और सी पी ई सी यानी चीन पाकिस्तान इकतसादी रहदारी के खिलाफ ईरान की साजिशों को नाकाम बनाने के लिए मुझे सरकारी तौर पर यहाँ पोस्ट किया है क्योंकि ये इलाकाई मफादात में एक किस्म की सरमाकारी है बलोच बागी ग्रुपों ने कई दहाइयों से सूबे में अलहदगी पसंदों की बगावत का सिलसिला जारी रखा है और इसकी शिकायत है कि इस्लामाबाद और अमीर तरीन सूबा पंजाब में मरकजी हुकूमत उनके वसाइल का गैर मुनफाना इस करती है इस्लामाबाद ने दो हजार पाँच में सूबे में फौजी ऑपरेशन शुरू करके शोरस पर रद्द का इजहार किया था अस्करीत पसंद और सियासी गिरोह दोनों बलोच अलहदगी पसंद इस सूबे में चीन की बढ़ती हुई मुदाखलत की मुखालफत करते हैं मेजर जनरल एमन बिलाल ने कहा कि बलोच तहरीक का खात्मा और सी पी ई की कामयाबी पाकिस्तान और चीन के लिए बहुत अहम है